Hello there, my dear students. I hope so. Y'all are good and learning at your homes. I am your English teacher, Damanjot Kaur. Today, dear students, you will be learning about the Talking River, which is your lesson 10. So, be ready to listen the story. Students, first of all, let me tell you about this story. That in this story there is two children, Ravi and Rani, one boy and one girl. Okay, so what happens that nature has started talking to them. Nature means here river. Okay, lesson 10, the Talking River. One day, Ravi was walking along the river bank with his sister Rani. It was summer and the river had very little water. There were so many pebbles on the river bank. Rani picked up one pebble. It was very fine and smooth. They sat near the water. To their wonder, the river started talking. Why did you pick up that pebble? इसका मतलब है कि एक दिन रवि अपनी बहन रानी के साथ नदी किनारे टहल रहा था. उस दिन बहुत ही गर्मी थी और नदी में भी पानी बहुत कम था. नदी किनारे बहुत सारे पेबल्स, पेबल्स का मतलब कंकड़, कंकड़ थे. ठीक है, रानी ने एक कंकड़ को उठाया. अब वह कंकड़ उठा के कहती है कि यह बहुत ही फाइन और स्मूथ है, मतलब बहुत ही अच्छा और चिकना है. वे पानी के पास बैठ गए. ओके, उनके आश्चर्य के लिए नदी ने बात करना शुरू कर दिया. वह सोच रहे थे कि नदी बात कर रही है. ओके, तो नदी ने कहा कि आपने उस कंकड़ को क्यों उठाया. रानी सेड, इट इज़ वेरी स्मूथ, इट लुक्स ब्यूटिफुल. आई ब्रॉट दैट पेबल, डू यू वॉन्ट टू हियर माई स्टोरी? द River asked. Of course, the children said. इसका मतलब है कि रानी ने कहा यह बहुत ही चिकना और सुंदर है. तो नदी ने कहा कि मैं उस कंकड़ को ले आया, क्या तुम मेरी बात सुनना चाहते हो? नदी ने पूछा. तो बच्चों ने कहा हाँ, ज़रूर सुनना चाहते हैं. वर्ड मीनिंग पेबल, अ स्मॉल स्मूथ एंड राउंड स्टोन. द रिवर स्टार्टेड स्पीकिंग. आई एम कमिंग फ्रॉम द माउंटेन टॉप. देयर आई वॉज लाइक अ नॉटी बॉय. आई जम्प्ड फ्रॉम द माउंटेन टॉप्स एंड फ्लोड वेरी फास्ट. दिस pebble was a big stone. It was very big and rough. I took it along. During the long journey, it lost its roughness and became smooth. इसका मतलब है कि नदी ने बोलना शुरू किया. नदी ने कहा कि मैं पहाड़ की चोटी से आ रहा हूँ. वहाँ मैं एक शरारती लड़के की तरह था. मैं पहाड़ की चोटी से कूद गया और बहुत तेज़ी से बह आया यहाँ. यह कंकड़ एक बड़ा पत्थर था पहले. यह बहुत बड़ा और खुरदुरा था. मैं इसे साथ ले आया. लंबी यात्रा के दौरान यह अपना खुरदुरापन खो दिया और
चिकना हो गया। हाउ मेनी डेज डिड यू टेक टू रीच हियर, आस्क्ड रवि। आई टुक सेवरल वीक्स टू रीच हियर, नाउ आई एम वेरी टायर्ड एंड वेरी ओल्ड, आई cannot flow fast. Where are you going now? asked Rani. इसका मतलब है कि यहाँ रवि पूछ रहा है कि यहाँ तक पहुँचने में आपको कितने दिन लगे। उसने किससे पूछा? नदी से। ठीक है, तो नदी ने बताया कि मुझे यहाँ तक पहुँचने में कई हफ्ते लग गए, मैं बहुत बूढ़ा हो गया हूँ, मैं तेज़ अब नहीं बह सकता। फिर रानी ने पूछा कि तुम अब कहाँ जा रहे हो? आई एम गोइंग टू द सी, मोस्ट ऑफ द रिवर्स गो टू द सी। नाउ आई एम वेरी डर्टी, मैन एंड एनिमल्स हैव मेड माई वाटर डर्टी। वेन आई वॉज बॉर्न On the mountains, I had clear and pure water. इसका मतलब है कि नदी ने कहा कि अब मैं समुद्र में जा रहा हूँ। अधिकांश नदियाँ समुद्र में जाती हैं। अब मैं बहुत गंदा हो गया हूँ। इंसानों और जानवरों ने मेरे पानी को गंदा कर दिया है। जब मैं पहाड़ों पर पैदा हुआ था तो मेरे पास साफ और शुद्ध पानी था। हाउ डू मैन मेक यू डर्टी? आस्क्ड रानी। मैन थ्रो वेस्ट एंड डर्ट इनटू माय वाटर, दे वॉश क्लोथ्स एंड आल्सो बाथ इन माय वाटर। वी विल नॉट मेक योर वाटर डर्टी, सेड रवि। वी लव यू, सेड रानी। The river was happy. Thank you. Goodbye. Goodbye, said Ravi and Rani. इसका मतलब है कि रानी ने यहाँ पूछा कि इंसान आपको कैसे गंदा करते हैं। तो नदी ने बताया कि इंसान मेरे पानी में गंदगी फेंकते हैं, वे कपड़े धोते हैं और मेरे पानी में स्नान भी करते हैं। रवि ने कहा, हम आपके पानी को गंदा नहीं करेंगे। रानी ने कहा कि हम आपको प्यार करेंगे। तो नदी खुश हो गई। नदी ने धन्यवाद कहा और अलविदा कहकर आगे चलती रही। अलविदा रवि और रानी दोनों ने नदी से कहा। डियर स्टूडेंट्स, द मॉरल ऑफ द स्टोरी इज, समटाइम्स द नेचर ऑल्सो वॉन्ट्स टू टॉक टू अस टू टेल हाउ द नेचर फील्स। द गॉड हैज़ गिफ्टेड टू ह्यूमंस एंड एनिमल्स दिस ब्यूटिफुल नेचर and one should not destroy or pollute it because it can cause many problems to nature as well as after some years to humans and animals too. So love the nature.